एलजी ये है, इसकी दो वाटर लीकेज की प्रॉब्लम आ रही है नीचे से। ठीक, मैंने चेक किया तो नीचे से पानी ड्रेन कर रहा है, वो भी वाइट के पास। तो हमने इसको पकड़ लिया है और हम इसका इलाज करने जा रहे हैं। चलिए, हमारे पास कुछ था नहीं, वहाँ पर हम जिस जगह पर थे तो हमने उसमें टेप भी लगा दिया है पाइप में, और ऐसा टेप लगाया है वाटर की किसी समस्या कभी ना आए। ओके दोस्तों, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।